देहरादून से और मालदेवता नहीं घूमे, मैं मान ही नहीं सकती। आज मालदेवता के मिनी वाटरफॉल को एक्सप्लोर कर रही हूँ। 200 मीटर कुदकते फुदकते पैदल चलने के बाद जैसे जैसे मैं वाटरफॉल के नज़दीक पहुंचती जा रही थी, एक्साइटमेंट का लेवल बढ़ता चला जा रहा था। मुझे बचपन से ही ना पानी वाली जगह बहुत पसंद है। वाटरफॉल, लेक, रिवर, इन सभी के पास बैठकर मुझे बहुत सुकून मिलता है। मेरा छोटू सा दिमाग क्यूरोसिटी से भरकर मुझे बार बार कह रहा था, पानी के सोर्स का पता करते हैं रेणुका। मैं वाटरफॉल के किनारे किनारे थोड़ा ऊपर चढ़ने लगी तो मुझे एक और वाटरफॉल दिखा। अब डिटेक्टिव रेणुका सोर्स से सिर्फ 2 मिनट दूर थी और मुझे पता चला कि देहरादून की खूबसूरत सौंग नदी का पानी डाइवर्ट किया हुआ है। मेन सोर्स से जितना पानी बच जा रहा है वो दूसरी डायरेक्शन में मूव करके ये वाटरफॉल बना रहा है। मेरे प्यारे देहरादून वासियों, आप पिछली बार मालदीव तक घूमने कब आए थे? कमेंट्स में बताना जरूर।